अस्सलाम वालेकुम। आज दिन है सैटरडे और डेट है 7 मार्च 2026। तो आगाज़ करते हैं आज के ब्लॉग का। तो देखते हैं आज साइट पे क्या क्या एक्टिविटीज़ हो रही है। ये सर्वेयर पे जो इसका लेवल चेक कर रहे हैं कितने % एक्सीवेशन हो गई है। जैसा कि लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि इसकी टोटल हमें 1.20 मीटर की एक्सीवेशन करनी है। तो यहाँ पे रॉक्स बहुत ज़्यादा है, एक्सीवेटर मशीन को तोड़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है। ये एक स्टेप में तो कंप्लीट नहीं कर सकते, स्टेप बाय स्टेप 20 सेंटी 30 सेंटी रॉक्स ब्रेक करके उसके बाद उसकी फिर क्लीनिंग करते हैं और उसके बाद दोबारा इसका सर्वे करते हैं। तो ये सर्वेयर भाई अभी सर्वे कर रहे हैं कितने % एक्सीवेशन कर ली है हमने।